नमस्कार दोस्तों, हेलो एवरीवन। तो कैसे आप सब? तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल गुरुजी का स्कूल में। CHSL 2021 का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ गया है एंड इसमें आपका जो स्किल टेस्ट में एरर परसेंटेज है वो दी हुई है। जो आपके कैंडिडेट्स के नंबर हैं, कितने कैंडिडेट्स क्वालिफाई हुए हैं वो दिया हुआ है। एरर परसेंटेज आपका टाइपिंग टेस्ट में दिया हुआ है, DST फॉर CAG एंड DAST अदर देन CAG जो डिपार्टमेंट है उसमें जो DEO जाने वाले हैं आप, तो उसका एरर परसेंटेज दिया हुआ है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें सिलेक्ट हुए हैं अब उनका DV होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। एंड मेन पॉइंट ये है कि CGL का रिजल्ट आ गया आपका फाइनल एंड उसके बाद ये DV हो रहा है। इसका मतलब ये है कि जो अच्छे इंसान होंगे, जो CGL में सिलेक्टेड हो गए होंगे एंड जिनको CHSL की जॉब नहीं लेनी है, मतलब कि CGL में मिनिमम आपकी पोस्ट 2400 है एंड इसमें मैक्सिमम आपकी पोस्ट 2400 है, PAS एंड DEO। तो जो DEO में सिलेक्ट होने के चांसेस रखते हैं वो बेशक जाएं, ठीक है, वो अपर मार्क्स वाले हैं एंड उनको अगर DEO पसंद है तो। बट अगर आप LDC सिलेक्ट हुए हो और कहीं पे आपको 2400 मिल रहा है CGL से या कुछ और पोस्ट मिली है, इंस्पेक्टर मिल गया है तो बहुत ही अच्छी बात है, ASO मिल गया है आपको, वन AIR 1 से आपको AIR 5000 तक भी कुछ भी मिला है तो भी बहुत अच्छी बात है CGL में, ठीक है। मतलब काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट आपको मिल गई होंगी एंड उस रैंक तक आप किसी भी कैटेगरी में हैं तो आपको होम पोस्टिंग भी मिल जाएगी जहाँ तक मुझे लग रहा है। इन केस अगर आपको टीए मिला है, मतलब कि CBDT में या CBIC में, और अभी आप LDC जाना चाह रहे हो तो ज़रूरी नहीं है आपको LDC आपको होम पोस्टिंग मिले। तो ओवरऑल बात ये है कि अगर आपको ये जॉब नहीं करनी है CHSL की तो आप ये स्किप करेंगे, जो भी मेरे साथी CGL 2021 में फाइनली सिलेक्टेड हैं। एंड इसका फायदा होगा उन कैंडिडेट्स को, उन हमारे साथियों को जिनके मार्क्स थोड़े कम पड़ रहे थे। मान लो अभी कट ऑफ जाएगी फॉर एग्जांपल 215 UR की और उनके मार्क्स थे सिर्फ और सिर्फ 215 ही, बट अगर आप जाते तो वो कट ऑफ और पॉइंट एक दो मार्क्स बढ़ जाती तो 215 वाले रह जाते, ठीक है। तो अभी फायदा होगा मेनली जो कैंडिडेट CGL 2021 में सेलेक्ट हो गए हैं एंड वो स्किप करने वाले हैं CHSL 2021 के DV को। टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है, अभी आपका DV होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या होता है, क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होते हैं वो मैंने आपको बता ही रखा है, ठीक है। वो वीडियोस बना रखी हैं आपने और बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी और बहुत ही अच्छे अच्छे क्रिएटर्स हैं जिन्होंने वीडियोस बना के एक्सप्लेन किया है। तो ये तो आपका एरर परसेंटेज है कितना रहा है। UR को छोड़ के बाकी सभी कैटेगरीज के लिए जो टाइपिंग टेस्ट में एरर परसेंटेज रहा है वो 10% अलाउड है एरर आपकी, यानी कि 1750 आपके की डिप्रेशन है, मतलब कि, और 10,500 पर आवर एंड 1750 आपके 10 मिनट में टाइप करने थे, उसका 10% आप हटा दो तो उतने आपका करेक्ट होना चाहिए। UR के लिए 7% है ये एंड DEO के लिए है आपका 5% इन कैग एंड UR के लिए, और बाकी कैटेगरी के लिए 7। इसी तरह आपकी अदर देन कैग में है 5 UR के लिए, बाकी कैटेगरीज के लिए 7%। तो मेन पॉइंट आता है कि आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है या कितना इंक्रीज हो सकता है। देखिए हर बार कुछ ना कुछ इंक्रीज जरूर होता है, किसी बार 20-20 मार्क्स का भी इंक्रीज हुआ 2019। अगर हम 20 मार्क्स का तो नहीं, डिफरेंट कैटेगरीज में, UR की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, तो किसी किसी कैटेगरी में 20-20 मार्क्स का भी इंक्रीज होता है, किसी किसी कैटेगरी में 10 मार्क्स का भी इवन इंक्रीज आता है, जैसे PWD अदर कैटेगरीज हैं। तो अगर हम बात करें इस बार कितनी कट ऑफ बढ़ने वाली है तो देखते हैं। उसके लिए पहले हमारा जो Tier 2 की कट ऑफ गई थी हमारे टाइपिंग टेस्ट के लिए वो कितनी गई थी। एंड पिछली बार जो इंक्रीज आते रहे हैं लाइक CHSL 17 से, जहां तक मुझे ध्यान है, जो मैंने एनालाइज किया है, 18-19 में थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हुआ था हमारा, ठीक है। CHSL 2019 में थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हुआ था क्योंकि वहां पे कैंडिडेट्स के मार्क्स भी बहुत ज्यादा थे। लेकिन 2020 में हमारा इतना ज्यादा इंक्रीज नहीं हुआ, 2021 में अब देखने वाले हैं कितना इंक्रीज होगा। तो अभी जो आपकी कट ऑफ गई है ये सिर्फ हमारे पास अवेलेबल है जो टाइपिंग टेस्ट के लिए गई थी। अभी टाइपिंग टेस्ट में सिर्फ आपका एरर परसेंटेज आया है, सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के मार्क्स अभी कुछ आइडिया नहीं कितनी कट ऑफ गई है, तो फाइनली ही कट ऑफ आएगी हमारे पास। तो यहाँ पे UR की कट ऑफ गई थी हमारी लगभग 200, 199.69। इसमें जो लास्ट टाइम इंक्रीज आया था वो लगभग 13 मार्क्स के आसपास इंक्रीज आया था, ठीक है। इस बार कितना इंक्रीज आ सकता है वो देखते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे UR कैंडिडेट हैं जो लास्ट सिलेक्टेड थे DV के लिए या टाइपिंग टेस्ट के लिए, बेसिकली DV के लिए नहीं, तो उस मार्क्स में हम मोटा तौर पे देखें तो अगर हम
ज्यादा नहीं तो 15 मार्क्स हम मान के चल सकते हैं सेफ स्कोर के लिए। वो हो सकते हैं 13 मार्क्स भी बढ़े, 14 मार्क्स भी बढ़े, 16 मार्क्स भी हो सकता है, लेकिन हम 15 मार्क्स बढ़ा के चलेंगे जस्ट टू बी सेफ। तो 214 के आसपास हम यूआर को लेके चलते हैं कि इतने मार्क्स पे सेफ रह सकते हैं आप अच्छे खासे तौर पे। ठीक है, वो एक आध मार्क्स ऊपर नीचे हो सकता है। एंड अगर हम बात करें ओबीसी, तो ओबीसी में यहाँ पे इंक्रीज हमें ज्यादा देखने को मिलता है एज कम्पेयर टू यूआर। मान लो यूआर में बढ़े आपके 15 मार्क्स, तो ओबीसी में हो सकता है आपके 16, 17, 18, 20 मार्क्स तक बढ़ जाए। क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था कि यूआर में बढ़े थे आपके 13 मार्क्स, जबकि ओबीसी में करीब करीब 20 मार्क्स बढ़े थे। ऐसा इसलिए कि जब तक आप फाइनल में पहुंचते हो ना, तो जो टीए 2 में यूआर लेवल पे क्वालिफाई हुए थे वो अपनी कैटेगरी में आ जाते हैं। मान लो इसमें इस कट ऑफ में 199.96 पे क्वालिफाई हुए हैं ओबीसी कट ऑफ में, ओबीसी कैंडिडेट यूआर कट ऑफ पे कुछ भी यहाँ पे दिए होंगे। मान लो यूआर कैंडिडेट्स मेंशन्ड अबाउ, इतने कैंडिडेट्स, इतने कैंडिडेट्स, इतने कैंडिडेट्स आर क्वालिफाइड एट यूआर कट ऑफ। तो जो ये कैंडिडेट्स हैं ये डेफिनेटली अपनी कैटेगरीज में आएंगे कुछ। ठीक है, सभी तो यूआर कट ऑफ पे जाने नहीं वाले, एंड यूआर कट ऑफ पे उतने ही जाएंगे जितनी यूआर सीट्स हैं आपकी, जितनी वैकेंसीज हैं। तो जितनी वैकेंसीज हैं उससे अलग जितने भी ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट्स हैं वो यूआर पे क्वालिफाई हुए हैं, वो अपनी कैटेगरी में आए, तो जाहिर सी बात उनके मार्क्स ज्यादा हैं, तो वहां पे इंक्रीज भी हमें ज्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, यूआर में हम मोटा तौर पे देखें तो 15 मार्क्स के आसपास, एंड ओबीसी हम देखें तो 20 मार्क्स मोटा तौर पे माने 18 मार्क्स जरूर बढ़ेगी। ठीक है, अगर हम इसमें 18 मार्क्स जोड़ लें तो लगभग लगभग 209, 8, 10, 208 से 210 के आसपास ये हो सकती है। 208 से 210 के आसपास ओबीसी कट ऑफ हो सकती है। ठीक है, क्योंकि इन कैटेगरीज में इंक्रीज आपका ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू यूआर कैटेगरी। इसी तरह आपका एससी एसटी में भी यूआर से तो डेफिनेटली ज्यादा इंक्रीज होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ उनकी कट ऑफ ज्यादा जाएगी यूआर से, बट इस मार्क्स में जो इंक्रीज आएगा वो यूआर से ज्यादा आएगा। यूआर की मान लो बढ़ेगी 15, तो ये 16, 17, 18, 20 तक बढ़ सकती है। यूआर की बढ़ेगी 13, तो 2-4 मार्क्स ज्यादा ही बढ़ेंगे इसमें। तो एससी कैटेगरी में आपका कितना बढ़ सकता है यहाँ पे? एससी कैटेगरी में लगभग लगभग 16, 17, बाकी सभी कैटेगरीज में आप 16, 17 मार्क्स ऐड करके चले। एससी, एसटी, हाँ ईएसएम में इतना इंक्रीज नहीं होगा। ईएसएम में आप यूआर से हो सकता है कम ही इंक्रीज हो, एक्स सर्विसमैन, या 1-2 मार्क्स का डिफरेंस आए। ठीक है, या फिर आपका कुछ पीडब्ल्यूडी कैटेगरीज है। पीडब्ल्यूडी कैटेगरीज का सीन क्या रहता है, ये थोड़ी ट्रिकी कैटेगरीज होती हैं। जैसे एचएच, ओएच में हो सकता है कई बार 25 इंक्रीज आ जाए, कई बार 20 भी इंक्रीज आ जाता है। तो पिछली बार से इस बार कंपेयर करने में जायज बात नहीं रहती, क्योंकि हर बार थोड़ा डिफरेंस रहता है इनमें। एंड पिछली बार जैसे कि अदर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में सिर्फ लगभग 10 नंबर के आसपास बढ़ी थी, हो सकता है इस बार ये बढ़ के 15 मार्क्स बढ़ जाए और इसमें कट ऑफ जाए लगभग 125 के आसपास, या हो सकता है 120 ही जाए। ठीक है, तो जरूरी नहीं होता कि हर बार इन अदर पीडब्ल्यूडी कैटेगरीज में या एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में, ओएच, एचएच में सेम जाए, क्योंकि मैंने देखा है ओएच, एचएच या वीएच में इवन 26-26 मार्क्स भी बढ़े हैं। ठीक है, लास्ट टाइम पे। और इस बार हो सकता है ये जैसे एचएच है ये 150 के राउंड जा सकती है, इतने जरूर चांसेस हैं। ठीक है, एंड वीएच में भी सेम आपका लगभग 24 मार्क्स आप बढ़ा लो मोटे तौर पे, तो 180 के आसपास जा सकती है वीएच में। ये हो सकता है 175 भी रह जाए, 180, 1-2 भी हो जाए। ठीक है, बीएच में मान लो आप 180 के आसपास आपकी हो सकती है, क्योंकि इतना इंक्रीज इन कैटेगरीज में देखने को मिलता है हमें। ठीक है, ओएच में आपका कितना इंक्रीज हो सकता है? तो ओएच में आपका लगभग फिर वही 25, ये जो कैटेगरी है ना ओएच, एचएच, वीएच, इसमें आप 20 मार्क्स का इंक्रीज जरूर लेके चले। ठीक है, जैसे 176 टू 180 इसमें हो सकता है वीएच में, एचएच में 20 मार्क्स का इंक्रीज लेके चले तो 145 टू 150 हो सकता है। ओएच में अगर 20 मार्क्स का इंक्रीज लेके चले 185 के अराउंड हो सकता है, 180 टू 185। ठीक है, वही आपका रहेगा। एसटी में आपका एसटी से कम इंक्रीज देखने को मिलेगा। एसटी में आपके मोटे तौर पे कह सकते हैं हम, इसमें 15 मार्क्स आप ऐड कर लीजिए, 15 से 20 मार्क्स। ठीक है, 15 मार्क्स अगर आप ऐड करते हैं 161.89, ये 162 के अराउंड है, 167, 166, 168 के अराउंड आपकी कट ऑफ रह सकती है। किसी के पास भी फिक्स कट ऑफ नहीं होगी। ठीक है, हर कोई +2, -2 मार्जिन आपको बताएगा, और वो सच भी है क्योंकि कोई जानता ही नहीं है एक्चुअल में, ये रफ आइडिया है। और मैं सजेशन दूंगा जिनका भी सिलेक्शन हुआ है ना इस लिस्ट में, सभी टाइपिंग देना जरूर जाए। बेस्ट चीज है आपकी टाइपिंग देना,
ताकि अब आने वाला जो CHSL है उसमें आप अच्छे से प्रिपेयर रहें, एक आइडिया लग जाए। मान लो आप पहली बार ही CHSL 2021 दिया है और आप बॉर्डर पे ही हो तो भी आप जरूर जाएं, वहाँ पे आपको अंदर का एक्सपीरियंस हो जाएगा कि कैसे टाइपिंग होती है। मान लो मैंने CHSL 2017 में टाइपिंग दी थी, वहाँ पे मेरी स्पीड अच्छी खासी थी 40+, लेकिन अभी CGL में मुझे कुछ खास जरूरत नहीं पड़ी टाइपिंग सीखने की, वो तब की मुझे ऐसे की ऐसी आती है। तो टाइपिंग देना जरूर जाएं, ठीक है। एक्स सर्विसमैन वगैरह कैटेगरीज में आपका 15 के आसपास इंक्रीज होगा, SC ST में 15 से 20 मार्क्स के बीच में इंक्रीज होगा, मतलब 16-17 के आसपास हो सकता है। EWS में आपका थोड़ा इंक्रीज और ज्यादा होगा, EWS में हो सकता है OBC से ज्यादा इंक्रीज आए, क्योंकि फाइनल में जो बढ़ेगी EWS की वो OBC से ज्यादा इंक्रीज आए। कट ऑफ OBC से ज्यादा भले ही ना जाए, लेकिन इंक्रीज जो आएगा वो EWS में ज्यादा आएगा, ठीक है। तो मान लो OBC गई है आपकी लगभग आपका, अगर हम 20 मार्क्स ऐड करते हैं OBC में, 20 मार्क्स ज्यादा हुए, 16-17 मार्क्स ऐड करते हैं तो 208 के आसपास अब मान लो OBC गई है, तो EWS की हो सकता है 205-204 के आसपास जाए। डेफिनेट है ये 200 के प्लस जरूर जाएगी EWS में, और 204-5 के आसपास हो सकती है EWS में, ठीक है, 204 से 205। तो एक मोटा मोटा रफ आइडिया था ये, ज़्यादा सीरियस मत लेना, सभी एक बार टाइपिंग जरूर देना जो भी मेरे साथ सिलेक्ट हुए हैं। एंड बात करें हम अगर नीचे वाली कैटेगरी की, मतलब कि DST4 DEO एंड इन कैग एंड अदर देन कैग, इसमें कितना इंक्रीज हो सकता है, तो यहाँ पे आइडिया लगाना बहुत ही अजीब होगा। इधर 250 पार जाएगी UR की कट ऑफ, 250 पार 260 पार हो सकती है, ठीक है। तो ये तो आपकी 255 260 कुछ भी जा सकती है। इसी तरह आपकी OBC में इंक्रीज आएगा, HHOH, किसमें वो कैंडिडेट जाते हैं जिनके मार्क्स अच्छे खासे तगड़े हैं, शुरू से ही वो रहते हैं इसमें, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं, अगर बुरी लगी तो मत कीजिएगा, ठीक है। एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, वहाँ पे आप अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, एंड जो ज़्यादा सीरियस डाउट रहेंगे हम भी आपका रिप्लाई करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही है। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। ज्वाइन बटन है, एज अ मेंबर आप ज्वाइन कर सकते हैं या करना चाहते हैं एंड अफोर्ड कर सकते हैं तो जरूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।